भाई इस टायर को देखो, लग रहा है ना रियल टायर। भाई 2 दिन मेहनत करने के बाद फाइनली मैंने ट्रैक्टर का इंजन बना है और आप खुद ही देख सकते हो कि आखिर ये कितना पावरफुल बना है। अब तो इसका टायर भी स्लिप नहीं कर रहा है। आज मैं बनाऊंगा ट्रैक्टर का फर्श, और फर्श बनाने के लिए मेरे पास कोई भी पीवीसी पाइप का टुकड़ा नहीं, इसलिए भाई मैं पाइप को ढूंढने के लिए निकल पड़ा। पाइप को मैंने बहुत अलग अलग जगह पे ढूंढा, लेकिन वो कहीं नहीं मिला, इसलिए मैं एक डिब्बे को ही पकड़ लिया। डिब्बे को बीच से मैंने काट दिया और इसको गर्म करके सीधा कर लिया। इसमें से ट्रैक्टर के हिसाब से एक छोटे से पीस को कट कर लिया और उसके बीच में भी छोटा सा मार्क लगाया, जिससे कि हमारा इंजन उसमें अच्छी तरीके से फिट। प्लास्टिक को बीच से कट करके निकालना है। अब प्लास्टिक के बीच करना कितना मुश्किल का काम है यह सिर्फ वही समझ सकता है जो कि कभी कट करने की कोशिश किया हो। आखिर मैंने इसको किसी तरीके से घस घस के कट कर ही लिया। तो चलिए अब इसमें इंजन को फिट करते हैं। तो भाई जिसका डर था वही हो गया, इंजन तो इसमें फिट ही नहीं हो रहा है। इसको थोड़ा बड़ा कट करना चाहिए था। तो भाई अगले वीडियो में अपना दिमाग दौड़ा के इसको किसी तरीके से फिट कर दूंगा। तो मिलते हैं भाई अगले